ડ્રગ્સ અને માદક પદાર્થોથી લોકો દૂર રહે અને સમાજમાં તેનું દૂષણ ફેલાય નહીં તે માટે જનજાગૃતિ ખૂબ જ જરૂરી છે નર્મદા જિલ્લામાં પોલીસ દ્વારા આજે જનજાગૃતિ રેલી થકી ડ્રગ્સ વિરોધી અભિયાનની શરૂઆત કરવામાં આવી હતી જિલ્લા પોલીસ વડાએ લીલી ઝંડી બતાવી રેલીને પ્રસ્થાન કરાવ્યું હતું આ ઉપરાંત એક અઠવાડિયા સુધી સમગ્ર નર્મદા જિલ્લામાં પોલીસ અને નશાબંધી અને આબકારી કચેરી દ્વારા ડ્રગ્સ વિરોધી અભિયાન સંદર્ભે જાગૃતિ કાર્યક્રમો હાથ ધરવામાં આવશે આજ છવ્વીસ જૂન આંતરરાષ્ટ્રીય ડ્રગ્સ વિરોધી દિવસતા આજ પૂરે ગુજરાત રાજ્યમે દેશભર મે अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर इसके बारे में कामगिरी हो रही है तो इसको ध्यान में रखते हुए नर्मदा नर्मदा ज़िला पुलिस की तरफ से आज के इस दिन में और आने वाले एक वीक में ड्रग्स विरोधी कैंपेन का लॉन्च किया गया है इसमें अलग अलग, अलग स्तर पर काम किया जाएगा जिसमें आज एक रैली के स्वरूप में हम राजपिपड़ा शहर में ड्रग्स विरोधी अवेयरनेस फैला रहे इसके अलावा नर्मदा ज़िला पुलिस की तरफ से जो कैंपेन है उसके अंदर अलग अलग होर्डिंग्स बैनर्स कार और टू व्हीलर के स्टिकर्स ऑटो रिक्शा फोर व्हीलर और बसेस के लिए बड़े बड़े स्टिकर्स और आ, एक अनेक स्वरूप में आ, नो ड्रग्स से नो टू ड्रग्स के बैजेस और किचन को हम आ, लोगों को देंगे एक नई पहल भी हम इसमें कर रहे हैं कि नॉर्मली पैम्पलेट के अलावा हम थैलियों को भी इसमें यूज़ कर रहे हैं ताकि लंबे समय तक लोग उसको अवेयरनेस को और उसके मैसेजेस को पढ़ पाए कैंपेन के अंत में आ, हर हमारे पी एस आई एंड अबो ऑफिसर्स अलग अलग स्कूल्स कॉलेजेस युवा वर्ग जो हमारे टारगेटेड ग्रुप्स है ड्रग्स विरोधी अवेयरनेस कैंपेन में उनके उनके बीच में अवेयरनेस फैलाने का भी काम करेंगे मेरी आप सभी से विनती है आ, कि आपके माध्यम से मैं सबको ये भी कहना चाहूँगा कि ड्रग्स के इस आ, लड़ाई में आप हमारा साथ दें और पुलिस के साथ रहकर काम करें